यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम मारेंगे एरो न्यू हॉलैंड 3630 से। आपको दिखाते हैं कैसी परफॉर्मेंस रहती है ट्रैक्टर की। ट्रैक्टर आ गया है और अब एरो जोड़ रहे हैं। आपको दिखाते हैं आगे कौन से कहाँ पे मार रहे हैं और कितनी एरो है। ट्रबो की आवाज़। अब टेस्टिंग करेंगे इसकी। रेडी करवाया ट्रैक्टर को। हमारे प्रभु भाई साहब करेंगे चेकिंग इस ट्रैक्टर की। ये देखो एरो 20 है। तो हमने एक एरो तो मार दी और अब दूसरी एरो मारनी स्टार्ट कर रखी है। आपको दिखाते हैं ट्रैक्टर। करो चेक। वो ये लोर लेके आ रहे हैं। ये देखो चेक करो मॉडिफिकेशन की। ये देखो हर जगह लाइट ही लाइट लगा रखी है इस भाई ने। JDLC ग्रुप। ये देखो कितना शानदार लगाया हुआ है। ट्रैक्टर की लुक ही बहुत अच्छी लग रही है। आपको दिखाते हैं आगे प्रभु जी आगे। ट्रैक्टर की साउंड देखो प्रभु।
आई के दूसरे गियर में चल रहा है ट्रैक्टर। आवाज़ देखो भाई ट्रबों की। हमने एरो तो खोल दी, अब जाना है ट्रैक्टर टोचन में। पंजाब में जो ट्रैक्टर टोचन हो रहा है मुकाबला, उसमें जा रहा है ट्रैक्टर लेके जा रहे हैं, वेट वोट लद लिए। गोइंग टू पंजाब।